MiFoody चैनल देखने के लिए सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। Stay high for the most of the time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa next to हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे फूडी चैनल MiFoody पे। मैं हूं इमरान, मैं अबू। और दोस्तों आज हम लोगों ने लिया है बहुत ही खास स्पेशल 6 पीस तंदूरी चिकन। जी हाँ दोस्तों, तंदूरी चिकन जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लग रहा है। और जब से हम लोगों ने लेके आया तब से मुंह में लगातार पानी आ रहा है। पानी रुकने का नाम नहीं रह रहा है, एकदम नदी बन के बह रहा है मुंह के अंदर पानी। और 6 तंदूरी चिकन है, जो कि पीस देखिए दोस्तों बहुत बड़े बड़े हैं। तो दोस्तों ज्यादा इंतजार नहीं करते हैं और चैलेंज स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों हमारे चैनल पे जो नया है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो स्टार्ट करें 3, चलिए दोस्तों खाते हैं। 3, 2, 1 गो। I'm fading now, baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Can't stay this high, yeah. Oh my God, can't stay this high with you, yeah. Oh my God, can't stay this high, yeah. Oh my God, can't stay this high with you, yeah. Stay high for the most of the time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm दोस्तों बहुत ही ज्यादा टेस्टी ये तंदूरी चिकन था। तो आज हारने का सवाल ही नहीं था, आज तो किसी हाल में मुझे ही जीतना था। तो अब जो पनिशमेंट है वो बहुत ही खतरनाक पनिशमेंट है, मीठा और तीखा पनिशमेंट है। उसके लिए इसको रेडी रहना पड़ेगा। मजा के दोस्तों ये तंदूरी चिकन जो है बहुत ही स्पेशल तंदूरी चिकन था।
6 पीस तंदूरी चिकन खा के मजा आ गया। बेस्ट कंपटीशन आज तक का था खाने का हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से। दिस वाज द टेस्टिएस्ट फूड चैलेंज वी हैव एवर डन इन दिस चैनल। Me too. Me too. I'm fading now, baby, I'm lost, I'm fading now. Next time बता तुमको। टेंशन नहीं है दोस्तों, आज चैलेंज जितना बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज का पनिशमेंट बहुत ही खतरनाक है। नहीं जा रहा है? नहीं जा रहा तो इसमें से हम खा सकते हैं थोड़ा। नहीं, ये हम खा लेगा। Can't stay this high, yeah. Oh my God, can't stay this high. दोस्तों आज इतना टेस्टी था कि खाने में स्लो हो गया मैं। ये सब चैलेंज में ही जीता। ये बहाना मार रहा है, हारने के बाद सब ऐसे ही बोलता है। टेस्टी होने से क्या हुआ? टेस्टी होने से मतलब कि जल्दी खाना है, लेट नहीं। तो दोस्तों चलिए आप लेके आते हैं पनिशमेंट। तो दोस्तों अब टाइम है पनिशमेंट का और पनिशमेंट मिलेगा इसे। तो आज का जो कंपटीशन था दोस्तों बहुत ही टेस्टी था और उसे टेस्टी में चलते ही मैं हारा बस। हाँ मैं जीता हूँ। तो आज का पनिशमेंट जो है वो है ये रसगुल्ला। ऐसे नहीं खाना है रसगुल्ला। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए जैसे कि 2 रसगुल्ले हैं। दोनों खाना है ना, आज मैं जीता हूँ इसलिए एक मेरे लिए और एक मेरा ना। आज पनिशमेंट नहीं कोई। हाँ। ऐसे खा लेना। क्या और दोस्तों मैं जीता हूँ इसलिए तो ऐसे ही टेस्टी टेस्टी रसगुल्ला भी खा चुका हूँ। और पनिशमेंट है तो पनिशमेंट तो ऐसा रसगुल्ला मिलेगा नहीं, तो इस रसगुल्ले में जाएगा इसलिए तो नहीं ऐसा आता। कम से कम आज तो खाने दो ऐसे। रेड चिली पाउडर। कम से कम आज तो ऐसे खाने दो। इतना दिन आज बाद पहली बार फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ MiFoody रसगुल्ले में रेड चिली पाउडर। तो इसको इसमें मिला करके खाना पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए पहले मिला देते हैं। बस बस क्या बहुत सब जाएगा इसके अंदर। अरे कैसे लगेगा? देखिए दोस्तों रसगुल्ला अंदर। तो ये खतरनाक रसगुल्ला जो कि नाम से रसगुल्ला है मगर खाने में रसगुल्ले का टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा। तो अब खाना होगा। ये कैसा रसगुल्ला? रसगुल्ला को क्या बना दिया? रेड रसगुल्ला। चलो जल्दी से खाओ। नहीं ऐसे साफ करके नहीं, साफ करके नहीं, साफ रुको ना ना खाओ। ना, ऐसे देख रहे हैं। देखो मत कुछ भी। एक ही बार में खाना होगा, एक ही बार में खाना होगा पूरा। चलो खाओ जल्दी से। खाओ, पेट खराब ना हो जाए। चलेगा जल्दी खाओ। छोड़ दो ना करना पड़ेगा। खाने का मन नहीं है। पहले डिसाइड किया होता है कि दोस्तों पहले डिसाइड नहीं किया होता तो नहीं करने से भी होता। ठीक है पहले डिसाइड हो चुका तो करना ही पड़ेगा। ठीक है जब तुम हारेगा ना तो बताइए आप। ठीक है। आराम से आराम से। अजीब। तो दोस्तों क्या खिला दिया तुम्हें? अजीब टेस्ट है, बहुत ही अजीब। कैसा टेस्ट? आप जहाँ लग रहा है कड़वा क्या? ठीक है
झाल भी, कड़वा भी, तीखा भी, सब चीज लग रहा है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को हमारा पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। दोस्तों लाइक और कमेंट लिख करके जरूर बताइएगा आप लोगों को ये वीडियो। और दोस्तों वीडियो खराब लगा तो अनलाइक भी कर सकते हैं आप। ना अनलाइक मत कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही मेहनत से बनाया, लाइक कीजिएगा इसे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, पीते रहिए, बाय।